शिखरां दे जट दी तू जट नू ना पटनी। तो हे गाइस, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। टाइम हो गया है 9:30 एंड उठ चुके हैं। कर सकते दिन की शुरुआत अपनी डेली रूटीन के साथ, एक्सरसाइज, मेडिटेशन एंड देन आई मेट यू गाइस। लेट्स गो, चलते हैं। अब जो है लेके आते हैं एक क्विक फिक्स, क्योंकि जो है मैं आपको दिखाता हूँ क्यों क्विक फिक्स की जरूरत है मेरे को। जो है उठ रहा है तो यहाँ पे हम लोग जो है क्विक फिक्स लगा लेंगे। अब लेके आते हैं क्विक फिक्स वगैरह और कुछ खाने के लिए। ये एक फेविक्विक दे दें। तो गाइस, क्विक फिक्स जो है वो खो चुकी है, पता नहीं मैंने कहाँ रख दी। नो, मुझे बिल्कुल भी आइडिया नहीं है। क्विक फिक्स तो अभी जस्ट जो है मैं लेके आया हूँ, एक नई फेविक्विक लेके आया हूँ। तभी मैं जब वापिस आ रहा था तो मुझे दिखा कि ये रास्ते में पड़ी हुई थी। लगता है कि बाद में काम आ जाएगी कभी। मैं फिर तोड़ता ही फोड़ता रहता हूँ कुछ ना कुछ। अपना जुगाड़ जो है यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। ये मैंने जो है कल बनाया था, तो अभी ये यहाँ पे हमारे एक्शन कैमरा से कनेक्ट होके माइक कनेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे हमने अपना जो है पूरा सेटअप जो है कर लिया है, निकालेंगे और आज उसको सही करवा के लाएंगे। तो लेट्स डू इट। अब यार मुझे अपना स्क्रू नहीं मिल रहा है, कैसे खोलूंगा यार मैं। अब और कोई ऑप्शन, गला खराब है पापा का, फिर भी देखते हैं। कि चलो ठीक है, वापस आ जाओ फिर बात करेंगे। वेट, लेट्स गो। जो पहले पापा आ जाएं उसके बाद ही हम अपनी बाइक को जो है खोलेंगे, क्योंकि चाबी नहीं है खोलने के लिए, उनके पास ज़रूर होगी। ये वाला पार्ट जो है हमें खोलना है, तब के लिए वेट कर रहे हैं। वेट एंड जस्ट वेट। ये लड़का भाई बहुत तेज है, बहुत तेज है ये लड़का। पापा के पास सब कुछ मिल जाता है। लेट्स गो। देखा, अभी मैं खोल रहा था। कहते लाइक शेयर सब्सक्राइब। अच्छा, वेल्डिंग वाले से पूछा आया गियर का वो लीवर लगवाने के लिए, तो ले जाता हूँ अभी। ठीक है, गाड़ी छोड़ूंगा नहीं। अब तो हम जो है अब फटाफट से अपनी बाइक को सही कराने जा रहे हैं। इसका जो दिखाता हूँ मैं आपको, तो इसे हम वेल्ड करवा देंगे और ये सही हो जाएगा। लेकिन गाड़ी लेके कैसे जाएंगे? धक्का मार के चालू करते हैं। तो अब हम जो है गाड़ी भाग के चालू करेंगे। पहली बात, लेट्स गो। क्लच को हल्का छोड़, पकड़ के छोड़ देना। ऐसे तोड़ना, थोड़ा लंबा करो। अरे ऐसे ही ले जाओ। तो नहीं हो रही है, मैं ऐसे ही लेके जाता हूँ। ऐसे ही चल रहे हैं। तीन बारी में नहीं हुई, लेकिन तीसरी बार में जो है वो स्टार्ट हो गई थी मेरे तक। ये भैया करेंगे हमारे, ये इनके सारे औजार वगैरह। हेलो कर दो, हेलो सबसे पहले हेलो कर दो। नहीं करोगे? ये लगा देंगे। अब होगी मोटो ब्लॉगिंग। और मॉडल कर लो, मॉडलिंग कर लेना। पढ़ाई भी थोड़ी पढ़ाई करते रहा करो, आधा घंटा पढ़ाई कर लिया करो। अनबॉक्सिंग करते हैं। ये अनबॉक्सिंग मैंने इसलिए करी क्योंकि मेरे पास माइक नहीं था, मैंने माइक मंगवाना था, तो इसलिए मैंने माउना का एक माइक बनाया। पता नहीं है माउना है, मोर्निंग है, पता नहीं, आई डोंट नो, आई एम नॉट रियली श्योर अबाउट इट। बाइक का अनबॉक्सिंग दिखाता हूँ मैं आपको। मम्मी मारने वाली है। दिखा दूँ, एंटी कार्ड है से बहुत ही अच्छी क्वालिटी है। चीनी क्यों दी है यार इन्होंने? पूछो यार, ये चीनी क्यों दी है इन्होंने? किस खुशी में चीनी दी है? इसकी लग रही है। तो ये हमने मंगवाया था। अरे यार, फोकस हो रहा है। देखो, मैं आपको दो डिफरेंस बताता हूँ, TRS में और TRRS में। ये होता है T, इसकी फोकस की जय। ये होता है T, ये होता है R, ये होता है R, ये होता है S। और ये लगता है आपके टैबलेट, फ़ोन, लैपटॉप्स में। ठीक है, तो ये होती है TRS। ये जो होते हैं कैमरास के लिए होती है, स्पेसिफिकली साउंड रिकॉर्डिंग के लिए। तो मुझे ये वाली जो है चाहिए थी, और अगर आपको भी चाहिए तो लिंक में है, जो डिस्क्रिप्शन में कर दूंगा, ले लेना। ओके, चलो बाय। शिखरां दे जट दी तू जट नू ना पटनी, तू देख बुनिया है मचदी, सारे बारे जाना पटनी। ओ जट दा मुकाबला, ओ
ਉਹ ਜੱਟੇ ਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ हर मैनू कितने है भी दस्ते का मुकाबला दस मैनू कितने है भी हो गया है टेस्ट। अब आपको पता लग गया होगा, देख लेना। और कौन कैसा है माइक की क्वालिटी वगैरह, इट्स अप टू यू। लेना है लो, नहीं लेना है मत लो। अभी तक समझ नहीं आया ये चीनी क्यों भेजी है यार।